हमेशा जो सुपरा सुपरा करते रहते हो ना, आइए जानते हैं कि सबसे ज्यादा सुपर फास्ट कार कौन है। वैसे तो बहुत सी सुपर कार है, बट कहते हैं ना किंग कोई एक ही होता है, तो वो स्पीड ऑफ द किंग डेविल 16 है। ये कार न केवल दिखने में शानदार है बल्कि अनेक फीचर से लैस भी है। जब ये सुपर कार रोड पर निकलती है तो सभी के निगाहों में बस जाती है, जैसे कि आपकी क्रश आपकी निगाहों में। टॉप स्पीड ऑफ डेविल 16 इज 364 माइल पर आवर, दैट इज 586 किलोमीटर पर आवर, जो 0 से 60 माइल मात्र 1.6 सेकंड में पहुंच जाता है। इसमें 5000 हॉर्स पावर का इंजन है। अगर इसके प्राइस की बात करें तो $1.7 मिलियन है, जो इंडियन रूपी में 14 करोड़ होता है। आपकी फेवरेट कार कौन है, कमेंट करके जरूर बताएं।